हेलो भाई। मेरा नाम सुधांशु है और मैं सीरियल 2022 का एस्पिरेंट हूँ। और ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है उन लोगों के लिए जिनका टाइपिंग स्पीड अभी भी नहीं है। और जैसा कि जानते हैं कि एग्ज़ाम में अब 5 से 7 दिन बचा हुआ है, तो अभी भी जिनका टाइपिंग स्पीड नहीं है और जिन्हें डर लग रहा है कि क्या वो एग्ज़ाम में टाइपिंग के कारण फेल हो जाएंगे या क्या वो टाइपिंग पास कर पाएंगे या पास तक नहीं कर पाएंगे, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है। कि क्या इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, कुछ सवालों के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि क्या 5 दिन में सीरियल की टाइपिंग निकालना संभव है या नहीं है। दूसरा है कि अगर ये संभव है तो हम लोग कौन सा मेथड इस्तेमाल करें कि 5 दिन में टाइपिंग निकल सके। ठीक है। और तीसरा ये है कि सीजीएल का एलिजिबिलिटी, सीजीएल के टाइपिंग के लिए जो एलिजिबिलिटी है, क्या उसको कवर किया जा सकता है इन 5 दिनों में या नहीं किया जा सकता है। तो मेनली हम लोग यही 2-3 सवाल पे बात करेंगे। तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं कि क्या 5 दिन में सीजीएल की टाइपिंग निकालना संभव है या नहीं है। तो भाई ये मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा हूँ। 5 दिन में सीजीएल का जो रिक्वायरमेंट है, उसका जो क्राइटेरिया है टाइपिंग का, उस पर पहुँचना बहुत आसान है। 5 दिन में पहुंचा जा सकता है। और क्यों पहुंचा जा सकता है ये मैं इतने कॉन्फिडेंट बोल रहा हूँ क्योंकि मैं खुद पहुंचा हूँ। मुझे टाइपिंग नहीं आती थी और अभी भी नहीं आती है, बट एग्ज़ाम का जो रिक्वायरमेंट है उसके लेवल पे मैं पहुंच चुका हूँ। और ये मैं 5-6 दिन पहले से ही स्टार्ट किया हूँ। तो आप लोग भी कर सकते हैं। अगर मैं कर सकता हूँ तो आप लोग भी कर सकते हैं। क्योंकि भाई टाइपिंग आना अभी ज़रूरी नहीं है, अभी ज़रूरी है एग्ज़ाम निकालना, टाइपिंग का एग्ज़ाम निकालना, ये ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरा आज से 4-5 दिन पहले, जो 5-6 दिन पहले जब मैंने स्टार्ट किया था, तो मेरा स्पीड था 18, 19, 20 वर्ड पर मिनट। और मैं कैसे मारता था, तो मैं 10 फिंगर का इस्तेमाल नहीं करता था। मैं कीबोर्ड से, मैं वहाँ सामने में स्क्रीन पे पहले मैं पढ़ता था, 2-3 वर्ड पढ़ लेता था, उसके बाद फिर उस 2-3 वर्ड को मैं देख करके मारता था। फिर मैं आगे पढ़ा 2-3 वर्ड, फिर देख करके मार रहा हूँ। इसी तरह के प्रोसेस को मैं चलाते रहता था और इसी से मेरा 19-18 वर्ड पहुँचता था स्पीड को। और उस स्पीड को मैंने अभी 28-29 कर लिया है। तो क्या मुझे 5-6 दिनों में 10 फिंगर का आ गया है मेथड, मैं बिना देखे हुए, बिना कीबोर्ड में देखे हुए स्क्रीन पे टाइपिंग मार लेता हूँ? नहीं। अभी भी मैं 10 फिंगर का इस्तेमाल नहीं करता हूँ और मैं बिना देखे हुए अभी भी मैं नहीं मार सकता हूँ। बट अभी मेरा स्पीड 27-28 है विथ एक्यूरेसी 98%। तो इतना सीजीएल एग्ज़ाम के लिए इनफ है। तो अब क्या है कि कौन सा मेथड यूज़ करना चाहिए जिससे 5 दिन में ये अचीव किया जा सकता है। अब इस पर बात करते हैं। तो सबसे पहला बात कि 10 फिंगर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर 10 फिंगर का इस्तेमाल करते हैं तो 5 दिनों में ये एक्सपर्टीज़ नहीं आ सकता है कि मैं 10 फिंगर का इस्तेमाल करूं और सारा फिंगर का जो मेमोरी है, मसल मेमोरी है, उसमें ये चला जाए और बिना कीबोर्ड को देखे हुए स्क्रीन पे टाइप किया जा सकता है। ये 5 दिन में संभव नहीं है, इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए होता है। तो दूसरा ये है क्या कि क्या कर सकते हैं इसमें। तो इसके लिए ये कर सकते हैं कि बहुत खास बात कि जो होम की होता है, तो होम की को अच्छे से प्रैक्टिस करना है। होम की का जितना भी की है, ASDFG सेमीकोलन LKGH, इसको प्रैक्टिस करना है। अब इसका प्रैक्टिस कहाँ से कर सकते हैं, तो इसको मेमोराइज किया जा सकता है 1 दिन में। ये कैसे हो सकता है, तो या तो इसके लिए कोई टाइपिंग ट्यूटर का कोई ऐप होता है, उसका लेसन होता है। जैसे मैंने टाइपिंग मास्टर प्रो का इस्तेमाल किया था, तो उसमें कुछ लेसन्स होते हैं। उस लेसन्स के लिए उस लेसन्स पे जा सकते हैं। और अभी समय नहीं है, इसीलिए अगर ऐप वगैरह मिलता नहीं है तो उसमें समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर क्या किया जा सकता है कि कंप्यूटर में ही MS वर्ड खोलिए। MS वर्ड में जो टाइपिंग की बुक में लेसन करके आते हैं, वो लेसन मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। 4-5 लेसन है, तो उस लेसन को आप खुद से ही प्रैक्टिस कर सकते हैं कि ये फिंगर से ये, वो आप यूट्यूब पे देखिए और थोड़ा इस तरह का फिंगर का प्रैक्टिस कर लीजिए, कौन से फिंगर से कौन सा वर्ड लगाना है, और उसी को पूरा 1 पेज बैठ करके लिखिए। जब वो याद हो जाए, वो फिंगर के मेमोरी में वो आ जाए, तो उसके बाद फिर ASDF के ऊपर वाला में जाइए, QWERTY। तो इस तरीके से बस ASDF होम की और उसके ऊपर वाला, ये 2 की करना है। उसके नीचे वाला की को नहीं करना है अभी फ़िलहाल, क्योंकि अब तीनों करेंगे, उतना टाइम नहीं है कि उतना हो पाए। तो ये 2 की का प्रैक्टिस अच्छे से करना है और डेली आधा घंटा से 45 मिनट ये दोनों की को वर्ड में लिख करके उसका प्रैक्टिस करना है। उसके बाद दूसरा तरीका क्या है कि इतना करने के बाद, आधा घंटा 45 मिनट करने के बाद,
जो भी एग्ज़ाम का फॉर्मेट है, एग्ज़ाम जिस फॉर्मेट में टाइपिंग दे रहा है उस फॉर्मेट पे जाना है टेस्ट सीरीज़ में, और उस टेस्ट सीरीज़ में जा करके और ऊपर स्क्रीन देख करके नीचे से उसका टाइपिंग करने का प्रैक्टिस करना है। शुरू में हो सकता है कि स्पीड 18-19 हो, उसी को बढ़ाने की कोशिश करना है। उसमें बहुत सारा ऐसा वर्ड होगा जो होम की से आएगा, तो वो तो प्रैक्टिस करते करते ऐसा हो जाएगा कि वो आप बिना देखे भी लग जाएगा उसमें, तो उससे स्पीड धीरे धीरे इन्हेंस हो जाएगा। 4-5 दिन में ये पॉसिबल है। तो आप स्क्रीन देखिए, कीबोर्ड देखिए और मारिए, तेज़ी से मारिए। स्क्रीन देखिए, कीबोर्ड देखिए, तेज़ी से मारिए। इस तरीके से करके ये 27-28 स्पीड है संभव। ये आगे इस वीडियो में आगे आप देख सकते हैं, जैसे मैं कर रहा हूँ वो आप देख सकते हैं। दूसरा बात हम लोग ये करते हैं कि बैक स्पेस का यूज़ कितना करना है। तो बैक स्पेस का यूज़ कम से कम करना है, एक्यूरेसी पे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि एक्यूरेसी रहेगी स्पीड बढ़ जाएगी। ठीक है, तो कोशिश करेंगे कि एक्यूरेट मारे, जो भी मारे एक्यूरेट मारे। हाँ, एक प्लस पॉइंट ये भी होगा इसमें, क्योंकि हमें 10 फिंगर का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें देख देख के मारना है, तो एरर का चांस कम हो जाता है। तो एक्यूरेसी आपकी अपने आप हो जाएगी, अगर आप थोड़ा फोकस्ड रहें एक्यूरेसी हो जाएगी। अब एक और सवाल है, उस पर बात कर लेते हैं कि 2000 की डिप्रेशन जो सीरियल के इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है कि 2000 की डिप्रेशन मारना है, तो उस 2000 की डिप्रेशन में अगर 1900 की डिप्रेशन आता है तो क्या हम फेल करेंगे या पास करेंगे? तो अगर आपकी एक्यूरेसी सही रहेगी तो आप पास कर जाएंगे, क्योंकि जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनको 20% का रिबेट मिला हुआ है, 20% एरर तक का आपके लिए छूट है। तो अगर 2000 का 20% हम लोग देखते हैं तो 400 की डिप्रेशन रॉन्ग हो सकता है। तो 400 आप नहीं मानिए, आप 100-150 आप, अगर आपका छूट भी जाता है, 100-150 छूट जाता है और बाकी में अगर आपका एक्यूरेसी सही है तो भी ये एग्ज़ाम निकालना संभव है। तो ये सीजीएल की टाइपिंग में कुछ नहीं है, सीजीएल की टाइपिंग आप निकाल सकते हैं, तो इसके लिए डरने की ज़रूरत नहीं है। आप आगे का वीडियो देखिए, प्रोसेस समझिए कि कैसे है क्या है, और उसके बाद आप भी इसको कर सकते हैं। चलिए, थैंक यू।
सेकंड बच चुका है, 48 सेकंड, और अब सबमिट करने जा रहे हैं। और भाई वीडियो अगर अच्छा लगा हो, अगर आपके लिए हेल्पफुल हो, तो आप इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नया है थोड़ा सपोर्ट कीजिए, और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, क्योंकि अब 4-5 दिन ही बचा हुआ है, तो 4-5 दिन में उन लोगों को भी हेल्प हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर, थैंक यू।